अडुल्सा आपने शायद सुना होगा और कंटकारी शायद आपने सुना होगा। ये अडुल्सा और कंटकारी का ऐसा मेल है कि इसको लेने के बाद आपकी खांसी इमीडिएटली रुकती है, इमीडिएटली भी ऐड नहीं करना, कोई जरूरत नहीं, क्योंकि टेस्ट गंदा नहीं है, आपको टेस्ट अच्छा ही मिलेगा, इसलिए आपको कोई चीज ऐड करने की जरूरत भी नहीं है। और खांसी के सायरप में बाद में पानी भी नहीं पीना है, आपको पहले भी पानी नहीं पीना है, बाद में भी पानी नहीं पीना है। आपने लिया, धीरे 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 करके वो आपके गले से लग करके नीचे गया, आपकी खांसी इमीडिएट स्टॉप हो जाएगी। आप रेगुलर 1-2 दिन में ही पूरे के पूरे खांसी से बाहर आ जाएंगे, सिंगल प्रोडक्ट से, कुछ और लेने की जरूरत नहीं है। ये है ब्रोंसिफेन जो सिंगल प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट को लेने के बाद नींद भी नहीं आएगी, क्योंकि अल्कोहल नहीं है। अल्कोहल जानते हैं ना, अल्कोहल लेने से नींद आती है। इस प्रोडक्ट में हमने कोई अल्कोहल यूज नहीं किया है, तो ड्राउजीनेस आपको इस प्रोडक्ट को लेने के बाद बिल्कुल नहीं आएगी। जनरली कफ सायरप बगैर अल्कोहल के नहीं बनते। एक ही सिरप से सर सुखल हो या भीगा खांसी हो, दोनों ठीक हो जाएगा? बिल्कुल बिल्कुल, दोनों ठीक हो जाएगा, गीली और सूखी दोनों खांसी। बस इतना ही है, आप लेकर के स्लोली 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 लेंगे, मतलब गले से नीचे धीरे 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 उतरना चाहिए। एमआरपी क्या है उसका सर? 195 195 रुपए, 195 रुपीज।